get him! Get him, get him, get him! है ये कि आपको यकीन है ये वाकई मुर्गी का गोश्त है? अगर आप समझते हैं ये गोश्त सेहत बख्श है तो जान लीजिए आज आपकी सोच तब्दील हो जाएगी। कहते हैं तंदुरुस्ती हजार नेमत है, यही वजह है कि मुतवाजिन गजाई अज्जा इंसानी जिंदगी के लिए नागुजीर है। इंसान जहाँ अपनी गजाई जरूरियात पूरी करने के लिए मुख्तलिफ किस्म की सब्जियाँ और दीगर अजनास का इस्तेमाल करता है, वही गोश्त प्रोटीन हासिल करने का एक बड़ा जरिया है। आज दुनिया में सबसे ज्यादा खाया जाने वाला गोश्त मुर्गी का है, जो पोल्ट्री फार्म से हासिल शुदा मुर्गी की बदौलत दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर रहा है। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में औसतन 1.60 टन चिकन यौमिया फरोख्त किया जाता है, जिसमें 1.5 टन ब्रायलर और बाकी मानदा देसी मुर्गी का गोश्त शामिल है। ब्रायलर मुर्गी की एक मखसूस किस्म है जो बतौर खास गोश्त के लिए पैदा की जाती है। ब्रायलर चूजा 40 दिन में ही 2.5 किलो का हो जाता है। इस गैर फितरी नशोनुमा की वजह उन्हें खुराक में दिए जाने वाले वो अज्जा हैं जो बाद में हमारी खुराक का हिस्सा बन जाते हैं। और ये कुरान हकीम से पूछते हैं कि अल्लाह ताला हमें इस बारे में क्या हुक्म फरमाता है। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ تو انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے کی طرف دیکھے، یعنی بحکم خداوندی ہمیں اپنی خوراک پر نظر رکھنی چاہیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہم کھا رہے ہیں وہ ہماری صحت کے لیے مناسب ہے بھی یا نہیں، چونکہ مرغی کا گوشت ہماری خوراک کا ایک اہم جز بن چکا ہے تو لازم ہے کہ عمرانیات کے طالب علم کی حیثیت سے ہم اس کے فوائد اور نقصانات کا جائزہ لیں۔ تو چلتے ہیں ایک مرغی فروش کی جانب اور معاملات کی تہ تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ السلام علیکم دوستوں، اس وقت میں اسلم بھائی کی دکان پہ موجود ہوں جو 30-32 سال سے چکن کا کام کر رہے ہیں۔ اسلم بھائی میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کا یہ کام منافع بخش بھی ہے یا نہیں؟ بالکل یہ منافع بخش اس لیے ہے، بالکل ہے، اس میں محنت اور مزدوری اور نیت کا کام ہے۔ آپ اتنے عرصے سے جو یہ کام کر رہے ہیں تو یقیناً آپ اپنے گھر بھی یہی گوشت لے کے جاتے ہوں گے؟ ہمارے گھر میں تو 2 مرتبہ گوشت جاتا ہے، دوپہر میں بھی جاتا ہے، شام میں بھی جاتا ہے، اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہوتا ہمارا۔ کیا آپ اپنے مرغیوں کی صحت اور صفائی کا خیال رکھتے ہیں؟ رکھتے ہیں، بالکل رکھتے ہیں، صاف ستھرا ماحول میں رکھتے ہیں، اور یہاں آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہاں صفائی بہت اچھی ہوتی ہے ہمارے یہاں۔ اگر خدا نہ خواستہ آپ کی مرغی مر جاتی ہے تو اس کا آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو ہم ضائع کر دیتے ہیں۔ اچھا یہ مرغی آپ کے پاس کہاں سے آتی ہے؟ مختلف جگہوں سے آتی ہیں، جیسے کہ گلشن بہار ہو گیا، گڈاف ہو گیا، میمن گوٹ ہو گیا۔ نہیں ہماری گاڑی سے آتا ہے۔ گاڑی میں کہاں سے آتا ہے یہ جاننا چاہ رہا ہوں، کیا جگہ ہے وہاں پہ، کیا بس رکھی ہوتی ہے؟ فارم ہے وہاں پہ، یعنی فارمز وغیرہ ہے وہاں پہ۔ اچھا انشاءاللہ چکن کے لیے آپ ہی کے پاس آئیں گے ہم لوگ۔ اب جبکہ ہم جان چکے ہیں کہ ہماری خوراک کا حصہ بننے والا گوشت کہاں سے آتا ہے، تو آئیے آپ کو پولٹری فارم کی سیر کرواتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ مرغی کیسے بنائی جاتی ہے۔ Very novel. دوستوں اس وقت ہم ایک پولٹری فارم کے کھنڈرات میں داخل ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے فارمر کی ٹوٹی ہوئی چارپائی رکھی ہوئی ہے، بائیں جانب ایک پانی کی پرانی سی موٹر ہے جس کے اوپر گندی بوتلوں میں ادویات موجود ہیں۔ اس وقت آپ چوزوں کی خوراک کے برتن دیکھ رہے ہیں جو استعمال نہ ہونے کی وجہ سے فی الحال صاف ہیں۔ پہلا دن، چوزے اس طرح ہچری سے ڈبوں میں لائے جاتے ہیں، چوزوں کو فارم میں منتقل کرنے کا عمل جاری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ چوزوں کو کہاں رکھا جاتا ہے۔ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چوزوں کو بچپن ہی سے صحافتی ماحول مہیا کیا جاتا ہے تاکہ چوزے ہر قسم کی خبریں پڑھ کر ذہنی طور پر بھی جلد بلوغت کی عمر تک پہنچ جائیں۔ یہ ایک 55 گرام کا چوزا ہے جسے 2500 گرام کا بنانا ہے، وہ بھی صرف 40 دن میں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ کیوں کر ممکن ہو پاتا ہے۔ 10واں دن، 10 دن میں وہ چوزا جو 55 گرام کا تھا آج 300 گرام کے لگ بھگ ہو چکا ہے، لیکن ابھی 30 دن اور لگیں گے اسے ہمارے دسترخوان پر آنے میں۔ 20واں دن،
30 दिनों में छोटा सा चूजा 800 से 1000 ग्राम तक पहुंच चुका है। अगर इंसान इस रफ्तार से बड़ा होने लगे तो हम तो शायद 10 साल में ही कब्र में पहुंच जाएंगे। 30वां दिन, आपको अपनी आंखों पे यकीन नहीं आएगा, वो चूजा जो सिर्फ 30 दिन कबल 55 ग्राम का था, आज वही चूजा 1800 से 2000 ग्राम का हो चुका है। बहर कैफ, ये है तो चूजा ही, चाहे 10 किलो का हो जाए। 40वां दिन, अरे वाह, फार्मर ने कर दिखाया, जरा देखिए 40 दिन का चूजा कैसा मोटा ताजा और गोश्त से भरपूर है, ये चंद घंटों में किसी दस्तरखान की जीनत बन जाएगा। There's no news like bad news. आपने देखा, हमारे गिजा इस्तेमाल में आने वाली मुर्गी दर हकीकत 40 रोज का चूजा होता है, जिसे हम मुर्गी का गोश्त समझकर मजे से खा जाते हैं। और इसे खिलाई जाने वाली खुराक भी कोई आम खुराक नहीं होती, बल्कि खास तौर पर इनका वजन बढ़ाने के लिए तैयार की जाती है। आइए देखते हैं कि पोल्ट्री फार्मिंग में इस्तेमाल की जाने वाली खुराक किन अज्जा से तैयार की जाती है। इसको मेरे पास तकरीबन 1.5 से 2 महीने हो चुके हैं, जब मैंने इसे खरीदा था बिल्कुल छोटा सा, और ये जो है फार्मों के अंदर इन मुर्गियों के चूजों को, छोटे छोटे जो एक दिन के चूजे होते हैं, उनको लाकर रखा जाता है और 35 दिन के बाद ये इतना बड़ा ये तैयार हो जाता है चूजा। लेकिन आप देख सकते हैं कि दोनों में फर्क कितना है। इनको जो फीड दी जाती है, जो चूजे को इतना बड़ा कर देती है कि अब उसकी आप हालत देख सकते हैं कि उसका मुंह बंद नहीं हो रहा, अपनी टांगों पे वो खड़ी नहीं हो सकती। उस फीड के अंदर मुर्दार जानवरों का खून होता है, उनकी चर्बी होती है, उनकी दुम होती है, उनकी अलाइशें होती हैं, जो दुनिया जहाँ की गंदगी होती है हराम की, वो सारी उसने फीड में मिलाई जाती है। आर्सेनिक यानी संख्या एक जहर है, वो उसके अंदर मिलाया जाता है इसके वजन को बढ़ाने के लिए। जब आदमी मुसलसल संख्या इस्तेमाल करता है, इंसान का जो गोश्त होता है वो हड्डियों से अलग हो जाता है और उससे फिर जोड़ों के दर्द की बीमारियां वगैरह, इस किस्म की बीमारियां पैदा होती हैं, जिस्म के अंदर मोटापा पैदा होता है, जिगर के अंदर खराबी पैदा होती है, और उसके अलावा यरकान, हेपेटाइटिस वगैरह ये बीमारियां लगती हैं। फिर इसका गोश्त मुसलसल इस्तेमाल करने से बच्चे होते हैं हमारे, वो 8 साल की उम्र में, 10 साल की उम्र में पालक हो जाते हैं। इसकी जो फीड होती है उसके अंदर कसरत के साथ एंटीबायोटिक अदवियात का इस्तेमाल किया जाता है, चुनाचे इसका गोश्त जो है वो एंटीबायोटिक अदवियात का मुरक्कब होता है। दोस्तों, इस वक्त मैं डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोलॉजी के अंदर मौजूद हूं, जो फैकल्टी ऑफ फार्मेसी का हिस्सा है कराची यूनिवर्सिटी के अंदर। यहां मैं डॉक्टर जनाब शादाब अहमद के साथ हूं। आप असिस्टेंट प्रोफेसर की हैसियत से इस डिपार्टमेंट में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। ब्रायलर गोश्त के इस्तेमाल के बारे में आपकी क्या राय है? देखिए, ब्रायलर जो है वो गोश्त दुनिया भर में इस्तेमाल किया जा रहा है, ऑल्दो के पिछले कोई 15 साल के अंदर जो है ब्रायलर गोश्त की कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। रिकमेंड किया जाता है कि हफ्ते में 3 दिन आप इस्तेमाल कर लें इसको, और उसकी क्वांटिटी भी डिफाइंड है कि 100 ग्राम के आसपास, लेकिन हमारे यहाँ तो हफ्ते में रोज़ाना और ख़ासतौर पर वीकेंड्स में उसके बाद, और फिर हिसाब नहीं रहता कि किसने कितना खाया, तो ज़बान के मज़े के लिए सेहत को ख़राब ना करें तो बेहतर। क्या इसकी खुराक में शामिल अज्जा हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं? देखिए, बहुत सीधी सी चीज़ है, आप वो हैं जो आप खाते हैं, ठीक है, यू आर व्हाट यू ईट। तो इसका मकसद ये है कि जो कुछ भी हम ग़िज़ा खाते हैं वो अल्टीमेटली जज़्बे बदन बनती और वो हमें डिफाइन करती है ना, हमारे स्ट्रक्चर को भी, इवन हमारे फंक्शन को भी, इवन हमारी सोच को भी। तो नतीजा ये निकला कि जो फीड चिकन को भी दी जाएगी, चिकन के जो मांस बनेगा, जो गोश्त है, जो उसके अंदर उसके असरात आएंगे और अल्टीमेटली जब हम कंज्यूम करेंगे तो हम तक भी पहुंचेंगे। 40 दिनों में इसको एंटीबायोटिक दी जाती रहती है, तो उसका कोई हमारे जिस्म पे फर्क पड़ेगा? हमारे देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि जो भी दवाएं दी जाती हैं और वो दवाएं अगर स्टोर होती है बॉडी फैट के अंदर चिकन के, या वो स्टोर होती है के जिस्म के दूसरे पार्ट्स में जिनको हम कंज्यूम करें, तो अल्टीमेटली वो हम तक भी पहुंचती है। ऑब्जर्व करें कि हमारी सोसाइटी में रेजिस्टेंस जो है वो बढ़ती जा रही है एंटीबायोटिक्स के अगेंस्ट में, जिस वक्त जरूरत होती है और एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करते हैं उस वक्त उसके असर वैसे नहीं आते। आखिर में मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि अगर हम चिकन ना खाएं तो क्या खाएं? लेकिन सबसे पहले तो हमें अल्लाह पाक ने जो है वो एक ऐसी सिटी में रखा है जो कि कोस्टल रीजन है, हम कराची में बैठे हुए, तो न्यूट्रिशनल वैल्यू के हिसाब से सबसे आला जो है वो फिश का है। तो वो तो महंगी बहुत है ना सर? नहीं, बात ये है कि महंगी सारी फिशेज नहीं है, जिसमें जरा सा ज्यादा मजा है और जो ज्यादा मशहूर हो गई है वो महंगी है, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी फिशेज हैं जो अगर आप फिशरी में जाके देखें, वेस्ट फॉफ में या जहाँ जहाँ पे फिशेज का कारोबार होता है, तो थोड़ा रीजनेबल प्राइसेस के अंदर भी अवेलेबल। अच्छा, चलें, जो फिश ना खा सके बेचारा, देखिए जो फिश ना खा सके वो बीफ को भी इस्तेमाल करे, कोई ऐसा मैटर नहीं है, बीफ बहुत न्यूट्रिशियस है। जिसे कहते हैं, ये भी एक गलतुल आम एक बात समझ लें कि बीफ का गोश्त जो है वो बहुत तंग करता है, नुकसान करता है, नहीं, ये बहुत न्यूट्रिशियस है। बीफ का इस्तेमाल करें, मटन का इस्तेमाल करें, ठीक है अगर महंगा है तो कम इस्तेमाल करें, गोश्त को ही ओवरऑल कम कर दें आप। तो गोश्त ना खाएं तो क्या खाएं? प्रोटीन रिक्वायरमेंट आपकी फिश के अलावा, यानी कि मीट्स के अलावा, लेंटिल्स यानी कि दालें भी देती है।
दालों की तरह, यानी दालों की तरफ बिल्कुल देखें, दालें जो है वो सनी के अगर आप देखें कार्बोहाइड्रेट से भी ज्यादा दालें, क्योंकि ये आपका वेट गेन नहीं कराती है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि कार्बोहाइड्रेट वेट गेन कराते, प्रोटीन भी वेट गेन कराती है, लेकिन लेंटिल्स के इस्तेमाल से वेट गेन नहीं होता। तो इसका इस्तेमाल रखना चाहिए, साबित अनाज का इस्तेमाल रखना चाहिए। देखिए अगर आप ये देखें कि हमें सब्जियों से दुश्मनी है, हमें दालों से दुश्मनी है, हमें जबान का मजा चाहिए, हमें तीनों टाइम गोश्त चाहिए, ये तीनों टाइम गोश्त ऐसा ही है सब समझ लें खाना, जैसे हम दांतों से अपने सबर खोद रहे। It may be yours. Great Scott. I know this is heavy. I've always tried to teach you two things. First, never let them see you bleed. And the second? Always have an escape plan. दोस्तों अब जबकि हम जान चुके हैं कि गोश्त के अलावा दालें भी प्रोटीन की अहम जरूरत को पूरा कर सकती हैं, तो आइए कुछ बातें साबित अनाज के बारे में भी हो जाएं। क्या आप जानते हैं साल 2016 को अक्वामे मुत्तहदा के तहत दालों के साल के तौर पर मनाया गया था। आपने अक्सर सुना होगा कि लोग अपने हालात का तज़किरा करते हुए कहते हैं, भाई बस दाल रोटी चल रही है। मगर अब ऐसे लोग जो वाकई दाल पर गुजारा कर रहे हैं उन्हें दिल छोटा नहीं करना चाहिए, क्योंकि तिब्बी माहिरीन की हालिया तहकीक से साबित हुआ है कि अगर लोबिया, चने और दीगर दालें मुस्तकिल खुराक का हिस्सा बना ली जाएं, तो बगैर किसी मेहनत के वजन कम किया जा सकता है और इनका मुसलसल इस्तेमाल दोबारा वजन बढ़ने नहीं देता। साबित अनाज गोश्त का बेहतरीन नेमुल बदल है। अपनी जानों पर रहम फरमाएं और इन्हें अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। की रिपोर्ट है।